दोस्तों हेल्थ साइंस चैनल में खुशामदीद। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे एलर्जी की वो किस्म जिसके अंदर हमें बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं और हमें नज़ला डेवलप हो जाता है। तो दोस्तों इसमें अमूमी तौर पर यूँ होता है कि जब कोई बंदा सुबह को उठता है तो उठते ही उसको जो है बहुत ज़्यादा छींकें शुरू हो जाती हैं और साथ उसके नाक के अंदर ख़ारिश होती है और चींटियाँ चलती हैं और सरसराहट होती है। उस सरसराहट के बाद जो से बार बार छींक पे छींक और साथ ही नाक से पानी और नाक बंद और पूरी अलामात जो नज़ला ज़ुकाम की हैं वो शुरू हो जाती हैं। तो सबसे पहले हम दोस्तों ये डिस्कस करते हैं कि इस तरह से होता क्यों है। तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ये ज़रूरी नहीं सुबह हो, अक्सर लोगों को सुबह होता है, बट ये दोपहर को, शाम को, रात को किसी भी वक्त शुरू हो सकता है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ये इसमें माजरा क्या होता है। तो आपको पता है कि हमारी जो नाक है वो अल्लाह ताला ने कुछ इस तरह से डिज़ाइन की है कि उसके अंदर अगर कोई भी बाहर का ऑब्जेक्ट, कोई तिनका, कुछ भी उसके अंदर चला जाए तो दिमाग को पता चल जाता है कि अभी नाक के अंदर कुछ चला गया है, तो वो फ़ौरन ही छींक के ज़रिए उसको खारिज कर देता है। मतलब कि कुछ भी जो अनयूजुअल है, जो इसके लिए नहीं बना, वो नाक के ज़रिए ऊपर नहीं जा सकता। तो हम जब सुबह उठते हैं तो हमारे दिमाग को गलत सिग्नल मिल रहे होते हैं, जी इसके अंदर कुछ है। जो सरसराहट होती है, जो एहसासात होते हैं, वो दिमाग को सिग्नल भेज रहे होते हैं कि नाक के अंदर कुछ है। तो नाक जो है उसको निकालने के लिए जो है छींक पे छींक लानी शुरू कर देता है और साथ ही नाक जो है उस ऑब्जेक्ट को पानी खारिज करता है ताकि उस पानी के ज़रिए वो चीज़ जो है बाहर निकल जाए, जबकि हकीकत में वहाँ पर कुछ नहीं होता, वहाँ पर कोई ऐसी चीज़ नहीं होती जिसको निकालना हो, बट वो गलत सिग्नल मिल रहे होते हैं। तो आम तौर पर इसकी जो है बाज़ सूरत हाल में तो इसकी वजह भी होती है। मिसाल के तौर पर कुछ होता है, लेकिन चूँकि जिन लोगों को एलर्जी होती है उनके कुछ नहीं होता, वो गलत सिग्नल की वजह से हो रहा होता है। तो आम तौर पर मैं दोस्तों ये बताना चाहूँगा कि ये एलर्जी जो है कुछ मौसमों में ज़्यादा होती है, कुछ मौसमों में कम होती है। और आमतौर पर जो डस्ट वाला मौसम हो, जहाँ पर डस्ट गर्दो गुबार बहुत ज़्यादा हो, उस मौसम के अंदर जहाँ पर हवा में पोलन बहुत ज़्यादा होती है, कुछ सीज़न के अंदर कम होती है। कुछ लोगों को तो सदाबहार ही रहती है। मतलब अपनी अपनी तबीयत के मुताबिक हर बंदे का इसमें होता है, अलामत आती हैं। तो इसमें पहले नंबर पर तो इसका अब हम बात करते हैं इसके इलाज के हवाले से। तो दोस्तों इसका मैं ये कहूँ चाहूँगा, कोई इसका मुस्तकिल इलाज जो है हम कहें जी ये दवाई आप खा लें जी क्या बात है आपको आराम आ जाएगा फ़ौरन, इस तरह की कोई भी अलामत नहीं है, कोई भी इस तरह की दो मेडिसिन नहीं है आपके लिए। आपको इसके लिए एंटी एलर्जिक दवाइयाँ लेनी पड़ेंगी। एंटी एलर्जिक दवाइयों का क्या काम होता है? उनका कमाल ये होता है कि मिसाल के तौर पर आप गोली जब खाएंगे एंटी एलर्जिक, तो आपकी नाक से जो सिग्नल दिमाग को ट्रांसफ़र किया जाता है उसका वो कट ऑफ कर देगा। उससे आपके दिमाग को गलत सिग्नल नहीं जाएगा, तो आपका दिमाग जो है छींक पे छींक नहीं लाएगा। आपको जो है डेली लेनी होती है। सुबह जब आप उठें तो फ़ौरन आप जो है अपनी मेडिसिन ले लें, एंटी एलर्जिक जो है एंटीहिस्टामाइन वो ले लें। अगर आप उसको जब अलामत शुरू हो जाएं तो उसके बाद आप उसको यूज़ करते हैं, उसके बाद उसकी इफ़ेक्टिवनेस काफ़ी कम हो जाती है। मिसाल के तौर पर आप या तो उसको अपनी अलामत, अगर पता है कि मुझे डेली होता ही होता है, तो अपनी अलामत शुरू होने से पहले ही अपनी मेडिसिन ले लें, या जूँ ही आपकी अलामत शुरू हो फ़ौरन आप अपनी दवाई ले लें। ये नहीं कि आप इंतज़ार करें जब वो काफ़ी ज़्यादा डेवलप हो जाए, आप पूरी आपकी हालत बुरी हो जाए तो फिर आप उस वक्त दवाई लें, तो उस वक्त उसकी इफेक्टिवनेस काफ़ी कम होती है। तो बिल्कुल शुरू में इसको लेना है। तो दूसरा मैं आपको ये कहूँगा कि इसको पानी के साथ, सिंपल पानी के साथ लेना होता है। इस तरह की दवाई को अगर हम अपनी खुराक के खाने के साथ मिक्स करके लें तो उसकी इफेक्टिवनेस कम हो जाती है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि कौन कौन सी मेडिसिन उसके लिए आप ले सकते हैं। वैसे तो बेस्ट तो यही है कि आप अपने डॉक्टर से मशवरा करें, लेकिन फिर भी मैं आपको एक दो जो है मेडिसिन बता देता हूँ। पहले नंबर मैं आपको हम थोड़ी सी सस्ती बताता हूँ। पहले नंबर पर दोस्तों है स्टीरीज़िन HCl, जो कि सीरीडाल के नाम से 10 mg के अंदर मिल रही है। और भी कंपनी के नाम हो सकते हैं, बट मैं आपको फार्मूला बता रहा हूँ कि स्टीरीज़िन HCl है। ये भी आप एंटी एलर्जिक है, यहाँ पर आप देख रहे हो कि एंटी एलर्जिक लिखा हुआ है, ये भी आप दवाई ले सकते हो। अब दूसरी मैं आपको बताता चलूँ कि वो है फैक्सेट है, जबकि इसका केमिकल जो नाम है वो है
फेक्सोफिनाडाइन HCl। तो फेक्सोफिनाडाइन HCl है जो, ये थोड़ी सी महंगी दवाई है, इसकी इफेक्टिवनेस भी काफ़ी ज़्यादा है, सीरीडाल से भी इसकी इफेक्टिवनेस ज़्यादा है। इसके अलावा तीसरा मैं आपको बताता हूँ कि नज़ल स्प्रे भी होते हैं, फ्लूडिकैसन प्रोपियोनेट, ये नज़ल स्प्रे है, ये भी आप अपने नाक के अंदर डाल सकते हैं। बट इसमें दोस्तों प्रॉब्लम ये है कि अगर जब आपकी अलामत शुरू हो गई हैं उसके बाद आप इसको डालेंगे तो ये भी काम नहीं करेगा, बल्कि आपकी जो एलर्जी है वो मज़ीद शिद्दत पकड़ जाएगी। बट इसको उस वक्त आपने यूज़ करना है जब आपकी अलामत बिल्कुल नहीं, आप कॉन्फिडेंस हो कि कोई मुझ में अलामत नहीं, फिर आप इसको डालो। बट जब अलामत शुरू हो गई तो फिर आप इसको डालते भी जाएंगे ना ऐसे ऐसे तो सारा नाक जो है फ़ौरन ही छींकों से उसको वापस कर देगा। तो दोस्तों ये थी एलर्जी के हवाले से हमारी आपको मालूमात। अब मैं एंड पर आपको ये बताना चाहूँगा कि अगर एलर्जी आपको हो गई है तो घबराने की ज़रूरत नहीं, परेशानी की ज़रूरत नहीं। फ़िल वक्त जितना अरसा आपकी अलामात हैं, आप एक गोली ले लीजिए सुबह को, तो कुछ अरसा आप निकालिए, कुछ अरसे के बाद आमतौर पर ही खुद ही ख़त्म हो जाती है, ये सदा नहीं रहती है। अल्लाह ताला का करम है कि कोई भी बीमारी आती है तो सदा बाहर नहीं रहती, कुछ अरसे के बाद वो चली जाती है। तो दोस्तों एंड पर हम आपसे लाइक की उम्मीद करते हैं, अगर आप हमें लाइक देते हैं तो आपका बहुत शुक्रिया हो गया, बहुत शुक्रिया हमें देखने का। अल्लाह हाफिज़।